अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। देखें दोस्तों, सुबह सुबह के टाइम है और इनके पिंजरे के ऊपर धूप आई हुई है। ये देखें माशाल्लाह, तो कैसे ही खेल रहे हैं खुशी से। अब मेरे पास आ रहे हैं, देखें उधर जा रहे हैं। दोस्तों मुर्गी को भी खोल दिया हमने। मुर्गी दोस्तों अकेली है, इस वजह से परेशान रहती है हर टाइम। दोस्तों आपको मैं एक बात बताना चाहता हूँ कि मेरे हाथ में प्याज हैं, और अगर गर्मियों में इनको प्याज देना तो ये ग्रोथ जल्दी कर दें, ये बीमार भी नहीं होते। देखिए मेरे पास आ गए हैं, तो ये प्याज हैं दोस्तों, इनको हम प्याज देंगे चॉप किया हुआ, ये इनके बारीक काटा हुआ। मुर्गी भी खाएगी और ये ख़ुद भी खाएंगे।